भगवान भोले पार्वती से कहते हैं देवी, ये जो वाल्मीकि जी है ना, इन्होंने संस्कृत में रचना कर दी, आने वाले समय में सब लोग संस्कृत नहीं पढ़ पाएंगे, इसलिए वाल्मीकि जी अब दोबारा अवतार तुम पूज्यपाद गोस्वामी के रूप में लो, ताकि इस कथा को भाषानिबद्ध, ये जो तुमने भाषा संस्कृत में लिख दी ना, इसको अब ऐसे लिखो कि गांव में चरने वाला, गैया चराने वाला, ढोर चराने वाला एक ग्वाला भी पढ़ लो। त्रेता में जो रामायण लिखी थी वाल्मीकि रामायण संस्कृत में, उसी को भाषाबद्ध किया है वाल्मीकि जी के अवतार गोस्वामी जी ने। अब भक्तन सुख देन बहुरी लीला विस्तारी, जो कथा थी संस्कृत में समझ में नहीं आ रही थी, उस कथा को भाषाबद्ध करके एक गांव देहाती भाषा में उस कथा का विस्तार किया ताकि सब लोग समझ सर्वशास्त्र विशारदा, ऐसे ही अवतार लेकर के सब शास्त्रों का विशाल ज्ञान भक्तों तक पहुंचाने के लिए ऐसे देव विभूति मानव तन पा करके आते हैं और भगवान की कथा का प्रचार प्रसार करते। आजकल भैया हमारे महर्षि वाल्मीकि जी को डाकू बना के रख दिया है। वरुण से पुत्र महर्षि भी वाल्मीकस्य नामस्य ततो राम लीलामृतम्, भविष्य पुराण। वरुण के पुत्र हैं महर्षि वाल्मीकि, वशिष्ठ उनके दादा हैं, वशिष्ठ के बाप ब्रह्मा हैं, ब्रह्मा के बाप नारायण हैं। ये संसार में जब से मुगल अंग्रेज बुद्धिजीवी आए ना, इन्होंने सनातन संस्कृति को भ्रष्ट करके रखा है। तुम पागल मूर्ख अनपढ़ को बना सकते हो, हमने 14 साल तपस्या करके गुरु का ज्ञान प्राप्त किया। हम मूर्ख बनने वाले नहीं हैं। हुआ मेरे धर्म पर घात, हुआ मेरे सनातन धर्म पर घात, तो मैं प्रतिघात करूंगा। मैं हिंदू हूं, हिंदुत्व की बात करूंगा। हम लोग हिंदू हैं, हम इसीलिए पूज्यपाद महर्षि वाल्मीकि जी को डाकू मानते हैं। क्यों? बोले ये डाकू बना दो इसको। नारद के प्रेम के कारण, नारद के आशीर्वाद, माता पिता के पास गया, पत्नी क्या मेरे पाप में भागीदार बनोगे? नहीं बनूंगा। मोह हो गया, बैराग हो गया, बन गए वाल्मीकि। अरे कथा तो हमें भी पता है ना। ये इसलिए हमारे संत महापुरुषों को, रचनाकारों को, शास्त्र लिखने वालों को बदनाम किया जाता है कि इनके डाकू थे, इनके ऐसे थे वैसे थे। तो क्या डाकू कोई सही बात लिख सकता है, सही शास्त्र लिख सकता है? इसलिए इनको डाकू बना दो। आने वाले समय में डाकुओं की लिखी गई पुस्तकें ग्रंथ मान्य नहीं होगी, इसलिए हमारे सनातन धर्म को बदनाम किया जाता है। लेकिन चिंता मत करो भैया,